च्या स्वातंत्र्य मिळविण्यासाठी सर्व जाती धर्माच्या लोकांनी बलिदान दिले आहे हे विसरता येणार नाही खासदार तारीख अनवर खासदार तारीख अनवर यांच्या उपस्थितीत कौमी तंजीमची राज्य कार्यकारिणीची बैठक संपन्न अखिल भारतीय कौमी तंजीमचे अध्यक्ष खासदार तारिक अनवर यांच्या उपस्थितीत मुंबई मराठी पत्रकार संघाच्या सभागृहात राज्य कार्यकारिणीची बैठक झाली राज्यभरातील नवनियुक्त पदाधिकाऱ्यांना या कार्यक्रमास आमंत्रित करण्यात आले होते आमदार अमिन पटेल रशीद ताहीर मोमीन नगरसेवक जावेद जुनेजा यांनी कौमी तंजीमच्या भविष्यातील प्रत्येक कार्यक्रमात आपले संपूर्ण सहकार्य देणार असल्याचे मत व्यक्त केले खासदार तारिक अनवर म्हणाले मुंबई मराठी पत्रकार संध्या ऐतिहासिक वारसा असलेल्या वास्तूत आपल्या सर्वांना एकत्र येण्याची संधी प्राप्त झाली आहे मराठी पत्रकारितेत काम करणाऱ्यांनी स्वातंत्र्य चळवळीत तरुण वर्गात ऊर्जा निर्माण करण्याचे व जागृतीचे महत्वपूर्ण कार्य केले होते आज देशात जे वातावरण आहे ते पाहता पुन्हा एकदा पत्रकारांनी आपली लेखणी धारदार आहे व ती पुन्हा एकदा नवीन पिढीला दिशा देणारी असल्याचे दाखवून देण्याची गरज आहे जनसामान्यांच्या मनात असुरक्षिततेची भावना निर्माण होत आहे कौमी तंजीम संघटनेतील जबाबदार लोकांनी धर्मांध शक्तींच्या विरोधात मग तो कोणत्याही धर्माच्या वतीने समाज दूषित करत असेल तर जनजागृतीचे कार्य केले पाहिजे भारताचे स्वातंत्र्य मिळवण्यासाठी सर्व जाती धर्माच्या लोकांनी बलिदान दिले आहे हे विसरता येणार नाही मुंबई शहर नागरिकांनी अनेक राजकीय सामाजिक व शैक्षणिक चवरी उभ्या के देशा आर्थिक राजधानी मुंबईला सलाम तारीख अन्वर हालाकीय नवडणुकी प्रचार करता के लिए भाषण अपने पक्षा उम्मेदवारा व पक्षा निवीर सामाजिक सलोखा कसा धर्म भाषा प्रांत हे मुद्दे जरा बाजूला भांडर लवने सोपेसते परंतु मन जोड़ने हे अतिशय अवघड काम है आप म्हणूनच जगातील सर्वलेला भारत आप संघ राखू शकलो राजकीय स्वार्थासाठी या शिकवणीच्या विपरीत वागू नये आज देशाची घटना सुरक्षित ठेवण्यासाठी सर्व शक्ती एकत्रित झाल्या आहेत गाव पातळीपर्यंत डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांनी दिलेल्या घटनेबाबत जागृती चर्चासत्र सुरू करावेत देशात घडत असलेल्या घटना पाहता आता या दहशतीच्या विरोधात बघ्याची भूमिका घेणाऱ्या समाजाला जागृत करण्याची वेळ आली आहे देशभरात जात धर्म पंथ व भाषा या मुद्द्यांवर समाज तोडण्याचे काम सुरू आहे प्रत्येकाच्या मनात एक दुसऱ्याबद्दल वैर भावना निर्माण करण्यात येत आहे आपण संघटनेच्या वतीने पुढील काळात प्रत्येक जिल्हा पातळीवर सर्व धर्मियांना एकत्रित करून विविध ज्वलंत विषयांवर चर्चा घडविणाऱ्या कार्यशाळा आयोजित केल्या पाहिजे संविधान बचाव हा नाराज नव्हे तर त्या संविधानाचे महत्व सामान्य लोकांपर्यंत पोहोचविण्याचे कार्य करणे आवश्यक आहे मुंबई या ऐतिहासिक शहरातून याचा शुभारंभ करा असे तारीख अन्वर म्हणाले यावेळी कौमी तंजीमची नवीन राज्य कार्यकारिणी घोषित करण्यात आली त्यामध्ये भिवंडी काँग्रेस अध्यक्ष रशीद ताहिर मोमीन यांना महाराष्ट्र प्रदेश कौमी तंजीमच्या उपाध्यक्षपदी निवड करण्यात आली तर अर्शी आजमई यांना महाराष्ट्र कौमी तंजीमच्या सचिव पदावर निवड करण्यात आली तर मोहम्मद असीम अली यांना महाराष्ट्र कौमी तंजीमचे महासचिव पद तर अमरावतीचे लोकप्रिय माजी नगरसेवक अब्दुल रफीक पत्रकार आणि यवतमाळचे मिर्झा वसीम बेग यांना महाराष्ट्र राज्य सचिव पदावर निवड करण्यात आली नवनियुक्त पदाधिकारी यांना कौमी तंजीमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष खासदार तारिक अनवर यांच्या शुभस्ते नियुक्ती पत्र देण्यात आली यावेळी कौमी तंजीमचे महाराष्ट्र राज्य सचिव अब्दुल रफीक पत्रकार आणि मुंबईचे लोकप्रिय समाजसेवक पत्रकार जफर सिद्दीकी आणि त्यांचे सहकारी उस्मान खान लाला यांनी खासदार तारिक अनवर साहेबांचे शाल आणि पुष्पगुच्छ देऊन सत्कार केला यावेळी आसिफ हाकीम काँग्रेस प्रदेश सचिव आफताब शेख राशिद ताहिर अर्शी आजमी ताहिर फारुकी मुनाफ दिवटे गोवंडी आसिम अली मिर्जा वसीम बेग शाह नवाज असंख्य कार्यकर्ते पदाधिकारी यांची उपस्थिति ही आवर्जुन होती अल्पसंख्यक आयोग के मजी अध्यक्ष मुनाफ हकीम यांनी उपस्थित आभार व्यक्त के महाराष्ट्र और भी के सदर और हमारे प्यारे साथी इनाम साहब हमारे बीच में बैठे हमारे बॉसिस और हमारे छोटे भाई और इस महाराष्ट्र असम्बली के लोकल अमी पटेल साहब हमारे बीच में बैठे हुए एडवोकेट राशि ताहिर साहब दुदेद, दुदेद, दुदेद जावेद जुदे जुबैर साहब तारिक फारूकी साहब डॉक्टर जिशान साहब निज़ामुद्दीन रही साहब जावेद पटेल साहब डॉक्टर हाजी, जाकिर साहब आफ्ताब शेख साहब और सभी यहाँ जो महाराष्ट्र के अलग अलग इलाकों से ज़िलों से हमारे कौमी तंजीम के जो हमारे साथी आए हैं मैं आप सबका दिल से इस्ते करता हूं। जैसा अभी नवाब साहब ने कहा कि मेरा कोई प्रोग्राम नहीं था लेकिन जब इन्होंने बताया कि इन्होंने बहुत ही मखसूस लोगों को जो कौमी तंजीम से जुड़े हुए हैं उनकी एक नशिश उनकी एक बैठक इन्होंने आज रखी है तो इत्तेफाक से मैं बेंगलोर तो में कल था वहाँ एक प्रोग्राम में शामिल होने के लिए गया हुआ था तो मैंने सोचा कि जब बेंगलोर आ गया हो तो यहाँ से मुंबई होते हुए दिल्ली वापसी होनी चाहिए और इसीलिए आप लोगों की मोहब्बत आपका सलूस जो कहाँ जाएँ तो उसमें खींच कर हमको यहाँ आया तंजीम से हम लोगों का जैसा आदि अभी पटेल जी ने भी कहा कि तो हमारा रिश्ता बहुत पुराना है कौमी तंजीम ने हम तो सब लोगों को बोल कर रखा है ये सही है कि पिछले कुछ दिनों से कुछ महीनों से कुछ सालों से कौम तंजीम तुस की जो जो प्रोग्राम होते थे उसमें थोड़ी कमी जरूर आई है उसको फिर से हमें शिद्दत देनी।, देनी है फिर से उसको ताकत देनी आज है आज जैसा मनाब साहब ने बताया कि महाराष्ट्र कौमी तंजीम को एक नई शक्ल को देने की कोशिश कर रहे हैं और अधिक ज्यादा से ज्यादा लोगों को उससे जोड़ने का कोशिश कर रहे हैं और आज उसी जो तो हमारे नए हो होंगे ऑफिस हो होंगे उनको अपॉइंटमेंट लेटर उनको दिया जाएगा यानी एक तरह से वो एक नई जिम्मेदारी उनके माध्यम पर दी जैसा कहा गया है और आप सब जानते भी हैं कि कौमी तो तंजीम ने हमेशा जब जब कोई क्राइसिस आया है जब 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 कोई चुनौती आई है चैलेंज आया है तो कौमी तंजीम ने आगे बढ़ता उसमें अपनी जिम्मेदारी को निभाया है जैसा कहा कि बाद मौजूद का बात हो एक तो जमाने बांग्लादेश के का मसला नहीं था जब तो तक मुंबई तो में उसको लेकर हो और कभी भी कुछ भी ऐसी कोई बात आती है तो हम लोग उस पर कभी पीछे नहीं है और इसकी वजह कि हम बुनियादी तौर पर हम शबूज को मानने वाले हम बुनियादी तौर पर जमहूरीत को मानने वाले हैं हम बुनियादी तौर पर सबूतियाई को मानने वाले हैं और इसलिए जब भी इस मुल्क के ऊपर या इस मुल्क की आये पर इस मुल्क की जमहूत पर तहजीब पर रवायात पर अगर हमले हुए हैं तो हमने उसका जवाब दिया है उसका सामना किया है ये हमारी रवाए और इसलिए आपने देखा कि पिछले दिनों इस तरह से मुल्क के अंदर मुल्क के माहौल को बिगाड़ने की कोशिश हुई किस तरह से नफरत और गलना बाजार गर्म किया गया किस तरह से समाज को बांटने की कोशिश हुई एक समुदाय को दूसरे समुदाय के सामने खड़े करने का खड़ा करने का प्रयास हुआ लेकिन हमें तारीफ करनी पड़ेगी इस मुल्क के लोगों की इतनी नफरत और घिरने के बाद मजहबी जुनून बनाने के बाद तब भी यहाँ के लोगों ने पुलिस दो हजार चौबीस का जो चुनाव हुआ हम लोगों को इस बात का हदशा था पता नहीं हिंदुस्तान के लोग क्या फैसला लेंगे। सोच समझ कर फैसला लिया और ये बताया जो आज हुआ है हमारे ड्राइवर है हमारे भाई है आज हम इनसे उम्मीद कर सकते हैं कि जब तक साहब कांग्रेस गवर्नमेंट का बैठे हैं अकलियतों के साथ में इंसाफ होगा और हर वो अकलियत का जो इलेक्शन लड़ सकता है जिसकी लड़ने की ताकत है उसके पास कॉन्शियस भी है उसको टिकट देना चाहिए उसको कामयाब करना चाहिए और हम सबको भी जो लोग चुनाव नहीं लड़ने वाले हैं जो जहाँ पर रहता है वहाँ पर पूरी कोशिश के साथ में हमारा जो भी नुमाइंदा एम रहेगा उसके लिए करके उसको जिताना चाहिए और तारीख आपके हाथों को मजबूत करना चाहिए इन्हीं बातों तो के साथ मैं आपको घर देता हूँ पूरा ऑफिस बैठक दे रहा है में से किसी की स्विफ्ट गाड़ी है जीरो टू सिक्स एट अगर हो तो थोड़ा बाहर निकालिए जीरो टू सिक्स एट स्विफ्ट गाड़ी खुशी की बात है कि अमीन पटेल साहब ने पूरा ताउन देने का वादा किया है और असेंबली इलेक्शन तक ही नहीं कि आगे भी और पहले भी आप रहें तो मैं समझता हूं कि ये तंजीम जो तारीख एनडो साहब के क़्यादत में रही चल रही है और जिस जिसके ऑफिस बनाए जाने के लिए आप सब यहाँ पर मौजूद किए गए हैं ये एक सेकुलर ऑर्गेनाइजेशन है हमारे पाटिल साहब भी यहाँ पर शुक्ला जी यहाँ पर बैठे हैं है, तो ये सभी हमारे कौमी तंजीम के ऑफिस बैर के हित से महाराष्ट्र में काम करेंगे का मैं

साहब साहब हम हम तुम्हारे तुम्हारे साथ साथ स्ट्रगल स्ट्रगल करो अब जो है वो आपकी जिम्मे स्ट्रगल करना है हमारे साथ आप स्ट्रगल आइए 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 बात कर हैं ऑफिस में चलेंगे ना अभी तो कर लो साहब आमिर पटेल साहब को स्वागत करने के लिए तारीख करो साहब के बात का पूरा आमिर पटेल के बात है बंदेवे तारीख साहब के तरफ भाई थोड़ा इधर मैं साढ़े पंद्रह साल से दरखास्त करूंगा कि अपने ख्याल